हेलो स्टूडेंट्स आज मैं आप लोगों को बीकॉम सेम थ्री का जो कॉस्ट अकाउंट है उसमें चैप्टर नंबर फोर जो है अकाउंट्स ऑफ ओवरहेड्स हेड्स के परोक्ष खर्चना ही सब हो उसमें मैं आज आप लोगों को सम नंबर वन कराने वाली हूँ तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट आप लोगों को इस समय में ऐसा बोला गया कि द फॉलोइंग डेटा आर आर वन ऑफ द प्रोडक्शन डिपार्टमेंट फॉर द सम पीरियड यहाँ पे सबसे फर्स्ट दिया, दिया गया है रॉ मटेरियल्स यूज एटले के गुजराती में आप वपराल काचूमाल वो सेवेंटी टू थाउजेंड का उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को डायरेक्ट लेबर्स दिया गया है वो है सिक्सटी थाउजेंडी सीधी मजूरी उसके बाद लेबर अवर्स यानी कि आप ट्वेंटी थाउजेंड उसके बाद लास्ट ला में दिया गया है कि डायरेक्ट टू प्रोडक्शन डिपार्टमेंट फोर्टी एट थाउजेंड एटले के परोक्ष खर्च अपेला है उत्पादन विभाग खाते फाड़वी सकते उसके बाद आगे यहाँ पे ધ અંડર ડેટા ઇન્કલુડ ઇન્ડિકેટ મંથલી પ્રોડક્શન ફોર ધ ડિપાર્ટમેન્ટ પે ફર્સ્ટ રો મટીરિયલ યુઝ એટલે કે અહીંયા આગળ જે ગુજરાતીમાં થશે કાચો માલ વપરાયેલો છે તે ચાર હજારનો છે ડાયરેક્ટ લેબર એટલે કે सीधा सीधी मजूरी अपेली है 3,300 लेबर अवर्स एट्ले मजूरी कामदार कलाकों वन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फिफ्टी उसके बाद मशीन अवर्स भी दिए गए एट्ले का मशीन कामदार कलाक कला आप वन थाउजेंड टू हंड्रेड ठीक है उसके बाद यहाँ पे दिए गए एक्सप्लेन धलोकेटेड ऑफ फो अलोकेटेड ऑफ ઉપરના ઉત્પાદન કાર્ય માટે કારખાનાના શિરો ખર્ચની રકમની ફર્સ્ટ પર્સન્ટેજ ઓન ડાયરેક્ટ લેબર મેથડ એટલે કે સીધી મજૂરીના ટકાવારીથી સેકન્ડ હે લેબર અવર્સ રેટ મેથડ એટલે કે કામદાર કલાકના દર ના આધારે थर्ड है यहाँ पे मशीन अवर रेट मेथड एट्ले के यांत्रिक कलाक दर पद्धति ने आधार करवानी करवाइ ठीक है यहाँ पे इस तरह से आप लोगों को अलोकेटेड करना है तीनों मेथड से ठीक है तो अभी यहाँ पे हम लोग सम स्टार्ट करेंगे उससे पहले यहाँ पे ये जो सम नंबर फर्स्ट है वो एकदम अलग है ठीक है यानी कि जितने भी कॉमन सम्स है उससे पूरा डिफरेंट डिफरेंट है इसीलिए मैं यहाँ पे करवा रही हूँ तो यहाँ पे ध्यान देके आप लोगों को समझना है और हाँ हा, यहाँ पे आप लोगों को कोई भी सब्जेक्ट यानी कि टैक्स कॉस्ट अकाउंट या बिजनेस अकाउंट ये तीनों सब्जेक्ट में से कोई भी चैप्टर की पीडीएफ आपको चाहिए तो मेरी चैनल की मेंबरशिप में ऑलरेडी अवेलेबल है एंड यहाँ पे उसके वो आप आप लोग मेरे चैनल की मेंबरशिप किस तरह से ले सकते हो उसके ऊपर ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है ठीक है जब भी आप मेरे चैनल का पेज खोलेंगे तो उसमें डायरेक्ट फर्स्ट वीडियो होम पेज पे ही आप लोगों को मिल जाएगा ठीक है कि आप लोगों को मेंबरशिप किस तरह से लेनी है और कौन सी मेंबरशिप में कौन से चैप्टर की पी आप लोगों को मिल जाएगी ठीक है तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट हम लोग सम स्टार्ट करेंगे तो फर्स्ट आप लोग को मेथड कौन सी दी गई परसेंटेज ऑन डायरेक्ट लेबर के सीधी मजूरी पद्धति थी तो उसके लिए तो तो डायरेक्ट लेबर यानी कि वो यहाँ पे डिविजन में इन टू हंड्रेड करना है ठीक है क्योंकि यहाँ पे परसेंटेज है इसीलिए गुजराती मसे परोक्ष सीधी मजूरी अं अगर सीधी मजूरी न पद्धति गणवा सीधी मजूरी आ तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट हम लोग देखेंगे कि आप लोगों को ओवरहेड्स कितने दिए दिए गए हैं तो यहाँ पे लास्ट में इंफॉर्मेशन इन, दी गई कि 48,000 क्या है डायरेक्ट एक्सपेंसेस यानी कि वो हमारा ओवरहेड्स है परोक्ष खर्च आप तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे 48,000 एट थाउजेंड इंटू हंड्रेड बाय यहाँ पे दिया गया डायरेक्ट लेबर्स एटले की सीधी मजूरी आप तो यहाँ पे डायरेक्ट लेबर कितना दिया गया सिक्सटी तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे सिक्सटी तो अभी इसको हम लोग सोल्व करेंगे यहाँ पे 48,000 एट थाउजेंड तो आप लोगों को कितना मिलेगा 80 ये क्या हो जाएगा परसेंटेज ठीक है क्योंकि यहाँ पे हम लोगों ने मल्टीप्लाई हंड्रेड से किया है तो ये हमारा जो भी मिलेगा वो होगा परसेंटेज एटले के अं अगर सौ थी गुणा का कर तो जे कहीं पर रकम मरसे ते टका मैं इतले के ऐसी टका जवाब मरसे उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को पर मंथ का फाइन करना है तो वो किस तरह से हम लोग करेंगे तो ओवरहेड्स फॉर मंथ एट के महीना माटे परोक्ष खर्च तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे आप लोगों को डायरेक्ट दिया गया है कि डायरेक्ट लेबर कितना यहाँ पे हम लोग डायरेक्ट वेजेस के थ्रू कर रहे हैं तो यहाँ पे डायरेक्ट लेबर कितना है तो 3300 थाउजेंड थ्री हंड्रेड तो यहाँ पे डायरेक्ट लेबर थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड लिख देंगे इंटू यहाँ पे कितना परसेंटेज आया 80 परसेंट आयानी कि इंटू एटी परसेंटेज तो आप लोगों को थ्री थाउजेंड थ्री तो आंसर कितना मिलेगा ठीक है ये हो जाएगा फर्स्ट का फाइनल आंसर એટલે કે 3300 * 80% તો જવાબ મળશે 2640 એ હોગા ফাইনલ આન્સર ઉસકે બાદ આગળ આપ લોકો કો સેકન્ડ નંબર કા ફાઇન્ડ karne ke liye bola hai ki labor or labor hours rate method એટલે કે ગુજરાતી માં એવી રીતે આપેલું છે કે કામદાર કલાકને દર ના આધારે તો ઇસકા મતલબ યહાં પે ફોર્મ્યુલા ક્યાં હો જાયગા તો ओवरहेड्स डिवाइडेड बाय लेबर आवर्स ठीक है એટલે કે પરોક્ષ ખર્ચ ભાગ્યા મજૂરીના કલાકો અહીંયા પર બેસ કે હે તો લેબર અવર્સ એટલે કે મજૂરીના કલાકો પાયો છે તો વો હમ લોકો ડિવિઝન મે લખेंगे ठीक है उसके बाद यहां पे रेट दिया गया परसेंटेज नहीं है वरना तो हम लोग मल्टीप्लाई 100 से करते એટલે કે જો ટકા આપલ હત તો 100 થી ગુણાકાર કરવું પડત उसके बाद हम लोग क्या करेंगे यहां पे वैल्यूज पुट कर देंगे तो ओवरहेड हमारा कितना है तो वो तो सभी में 48,000 ही आपको लेना होगा तो यहाँ पे लिखेंगे 48,000 डिवाइडेड बाय अभी ले, लेबर आवर्स कितना दिया गया कामदार मजूरी ना कल्ला को कितना तो यहाँ पे लेबर अवर्स आप लोगों को 24,000 दिया गया है तो डिवीजन में हम लो तो लोग लिखेंगे ट्वेंटी तो फाइनल आप लोगों को आंसर कितना मिलेगा तो फोर्टी डिवाइडेड बाय ट्वेंटी तो आपको यहाँ पे टू आंसर मिल जाएगा ठीक है टू क्या हो जाएगा तो ये होगा अवर्स आप लोगों को पीछे लिखना होगा अवर्स एटले के बे कलाक को ठीक है उसके बाद आगे यहाँ पे हम लोग इसका भी पर मंथ फाइन करेंगे तो किस तरह से फाइन करेंगे तो ओवरहेड्स हेड फोर मंथ एटले के महीना माटेना परोक्ष खर्च तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे आप लोगों को कितने दिया गया लेबर अवर्स वन सिक्स फाइव जीरो दिया है ठीक है तो हम लोग लिखेंगे वन सिक्स फाइव जीरो मल्टीप्लाई करेंगे हम लोगों का यहाँ पे आंसर कितना आया टू आया तो मल्टीप्लाई हम लोग टू से कर देंगे तो हमको फाइनल आंसर कितना मिलेगा तो वन सिक्स फाइव जीरो गुजराती माथे कि यांत्रिक कलाकना दर नी पद्धति ठीक है तो इसके इसमें हम लोगों को क्या करना है तो ओवरहेड्स तो लिखना ही है ठीक है ये तो कॉमन ही रहेगा मगर यहाँ पे बेस क्या है तो मशीन अवर्स हमारा बेस है एटले के पायसू छे तो मशीन आ जे कल्लाको छे ते आधार छे ठीक है तो वो हम लोग नीचे डिश्च, नीचे हम लोग डिवीजन में लिख, लिख देंगे એટલે ગુજરાતી માં થશે પરોક્ષ ખર્ચ ભાગ્યા યંત્રના કલાકો તો ઓવરહેડ્સ અમાર કિતના આયા 48000 કા આયા ઓર ડિવિડેડ બાય મશીન અવર્સ કેટને આય એટલે કે અહીંયા પે આપ લોકો કો કેટના દિયા ગયા મશીન અવર્સ 20000 દિયા હે એટલે કે યંત્રના કલાકો 20000 આપેલા છે તો ਇਸ طرح سے ہم લોકો કરી દેંગે તો અહીંયા પે ફાઇનલ આન્સર કેટના મિલેગા તો 48000 ડિવિડેડ બાય 20000 तो आप लोगों को टू पॉइंट फोर आंसर मिल जाएगा ठीक है ये हो जाएगा आप लोगों का आंसर उसके बाद ये जो है वो भी हम लोगों को किस में मिलेगा अवर्स में ठीक है उसके बाद हम लोग इसका भी पर मंथ फाइंड करना होगा तो यहाँ पे पर मंथ किस तरह से फाइंड करेंगे तो ओवर हेड्स फॉर अ मंथ के महीना मार्टेनो परोक्स खर्च ठीक है जो भी ये वीडियो को देख रहा है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अगर वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए ठीक है तो अभी यहाँ पे हम लोग पर मंथ का फाइन करेंगे महीना माटे न परोक्ष खर्च तो यहाँ पे आप लोगों को मशीन अवर्स कितना दिया गया वन थाउजेंड टू हंड्रेड दिया गया है इतले कि काम यहाँ अगर यंत्रिक कलाक आपेला है तो बार सौ आपेला है तो वन थाउजेंड टू हंड्रेड हम लोग करेंगे मल्टीप्लाई करेंगे हमारा जो आंसर आया टू पॉइंट फोर हमारा यहाँ पे आंसर आया ठीक है थीके? तो इसके साथ हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो वन थाउजेंड टू हंड्रेड इंटू टू पॉइंट फोर तो आप लोगों को आंसर कितना मिलेगा टू एट एट जीरो ठीक है इतना आप लोगों को आंसर मिल जाएगा और ये जो आंसर होगा ये रूपीस में हो जाएगा ठीक है इस तरह से आप लोगों को जो भी फाइनल आंसर मिला सेकेंड का कितना थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड ये भी हो जाएगा रुपीस में और उसके बाद यहाँ पे टू सिक्स फोर जीरो मिला वो भी यहाँ पे रुपीस में आंसर हो जाएगा ठीक है तो जब भी आप लोगों को एग्जाम में इस टाइप का सम पूछा जाए तो इस तरह से आप लोगों को सॉल्व करना होगा आई होप यू अंडरस्टैंड एंड थैंक यू ऑल